ये जो परहेज़गारी है यूँ तो इसकी बहुत सी सिमतें हैं यानी पूरी ज़िंदगी को परहेज़गारी और तकवा से मुजन कर लेना वो ज़रूरी है और ख़ास तौर पर जो इल्म दीन से वाबस्ता हो जाते हैं उनके लिए तो ये बात और भी ज़रूरी है कि वो कामिलन सरता पा तकवा का पैकर हो जाए लेकिन हज़रत इमाम शाहरानी रहमतुल्लाह अलैह में से हुए हैं उन्होंने फिर परहेजगार लोगों के या के औसाफ बयान फरमाए उनमें से मैं कुछ बातें अर्ज कर रहा हूँ वो फरमाते हैं कि अल्लाह के दीन के साथ जब वाबस्ता हो जाए तो कुरून ओला के लोग मुखलिस लोग थे वो इखलास वाले लोग थे वो अल्लाह के दीन के जरिए दुनिया की तरफ नहीं दौड़ते थे वो दुनिया से मुंह मोड़ते थे फिर इन्हीं आदाब में से हज़रत इमाम शारानी शाहरानी रामतुल्ल वो ये भी फरमाते हैं कि जब फिर कोई चाहे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको उलमा रब्बानी जीन में शामिल कर दे तो वो इम दीन के ज़रिए से सरदारी न मांगे इल्म दीन के जरिए सरदारी न मांगे कि वो उसके ज़रिए बाकी उलमा पे सरदार होना चाहे बाकी तबकात पे सरदार होना चाहे अपने मसनद को अपनी बात को अपने कलाम को बाकियों पर मुकदम करना चाहे और ये कोशिश करना चाहे वो फरमाया कि ये भी परहेज़गारी के मुनाफी अमल है इस कोशिश की तरफ भी नहीं जाना और आज तो बदकिस्मती से ये सोशल मीडिया ज़िंदगी में दाखिल हो गया है फ़ारग व तहसील होते नहीं हैं हम कि सोशल मीडिया पर चैनल बनाना है हमने बात करनी है हमें फॉलोइंग्स चाहिए हमें लाइक्स चाहिए फिर जब उस दौड़ में दौड़ पड़ते हैं तो फिर आजजी भी जाती है इनके सारी भी जाती है फिर नरमी भी जाती है फिर इल्ज़ाम तराशी भी है फिर जुमलेबाजी भी है फिर एक दूसरे की पगड़ी उछालना भी है फिर एक दूसरे के ऊपर सख्त इल्ज़ाम लगाना भी है तुर्श कलाम करना भी है फिर जो चीज़ बातिन में नूर पैदा करने के लिए दरकार है उससे मुख्तलिफ़ राह पर चल पड़ते हैं ये काम नहीं करना अगर कोई भाई मेरा ये पैगाम साथ ले जाए कि जब तक अल्लाह इज़्ज़त का अमर एक वक्त पर ना हो जाए तो इस कोशिश की तरफ ना जाए और अपने बातिन में झांक कर अपने सर को झुका कर अपनी जाती इबादत रियाजत तकवा तहारत पाकीज़गी नेकी आजजी इनके सारी पर फोकस करता रहे और साथ इल्म पर मेहनत करता चला जाए उसके ज़रिए लीडरशिप ना मांगे उसके ज़रिए लोगों में शोहरत ना मांगे उसमें ताकत ना मांगे उसके जरिए इज्जत ना चाहे खुदा खुद इज्जत अता करे एक और फ़रमान है हज़रत इमाम हसन बसरी रज़ी अल्लाह तरशाद फरमाते हैं आप फरमाते हैं कि जो वक्त से पहले सरदारी चाहता है सरदारी उससे भाग जाती है और जो सरदारी की तरफ पुष्ट करके चल पड़ता है फिर सरदारी उसके पीछे पीछे आती है ये आदाब हैं जो सूफिया कराम ने बताए हैं फिर हज़रत इमाम शारानी फरमाते हैं कि जो तलब इल्म है जो आलिम दीन बन रहा है उसके लिए ज़रूरी है परहेजगारी के साथ साथ उसके दिल में यूँ ख्याल रहा करे कि वो जाने सबसे ज़्यादा ये बात कोई और न जाने कि वो कितना जानता है कितनी प्यारी बात है कि वो यूँ मेहनत करे कि सब जाने लेकिन दिल की कैफियत यह रहे कि कोई ना जाने कि वो कितना जानता है यूं आजजी और इनके सारी का पैकर रहे ओलमा इस राह पर चल पड़े तो जिंदगी कितनी बदल जाए और हर हर इलाके में गली मोहल्ले में मसाजिद में मसनदों पर अहले तकवा आजजी इनके सारी के पैकर अहले मोहब्बत इखलास वाले नरम गुफ्तार वाले मोहब्बत वाले इज्ज़ और इनके साल वाले लोग अहल मसलद हों और उनके पैगाम और कलाम से लोग इस्ता कर रहे हों तो जमाना क्यों ना बदले आज मस्जिदें बढ़ गई हैं पहले से या कम है आज से सौ साल पहले मस्जिदें ज्यादा थी या आज ज्यादा हैं आज से सौ साल पहले मदारस ज्यादा थे या आज ज्यादा हैं आज से सौ साल पहले उलमा ज्यादा थे या आज ज्यादा है लेकिन आज नौजवान नस्ल क्यों भाग रही है दीन से मजालिस से क्यों उठ के दौड़ पड़ती है दीन से बेजार क्यों हो रही है जबकि अददन उलमा बढ़ गए हैं, अददन मदारिस बढ़ गए हैं अददन मसाजिद बढ़ गई हैं, मजारात हैं खानकाएं हैं अहले तरीकत की जगह पहले से बढ़ गई हैं इंसान कह सकता है कि वो बेरा रवि है हर दौर के अंदर हमले थे क्यों क्योंकि ये हमारे सोचने की बात है एन मुमकिन है कि जो तकवा और जो किरदार जो नर्म खोई जो मोहब्बत जो आज और इनके सारी, जो वक़ार मा के अंदर होना चाहिए शायद हम वो दामन छोड़ गए हैं अदद बढ़ता जा रहा है ओलमा का लेकिन वो रब्बानी मुआशरे से शायद कम होते जा रहे हैं